सप्ताह में एक बार नस्य सब कर लिया करो। मैंने एक बात कही थी, सबके भीतर सब रोग होने की संभावना तो है ही सो है। सबके भीतर सब रोग हैं और रोज पैदा होते हैं। रोज तुम्हारे अंदर वात पैदा होता है, रोज तुम्हारे भीतर पित्त पैदा होता है, रोज तुम्हारे भीतर कफ पैदा होता है। ये कभी कभी छींक आती है ना, ये उपचार है। छींक आने से पूरा अंदर का कफ बाहर आ जाता है। इसलिए पुराने जमाने में लोग कुछ ऐसी चीज सूंघ लिया करते थे, जड़ी बूटी, उससे छींक आ जाती थी, नस से हो जाता था अपने आप। सबसे सौम्य नस्य है अणु तेल का। अणु तेल और ज्योतिष्मती तेल दोनों देना बाबू, उधर से उधर आगे रखा हुआ। ज्योतिष्मती तेल है और अणु तेल। ज्योतिष्मती और लाल लाल पैकेट, हाँ इसके ये भी दो। ये बादाम रोगन है, ये अखरोट है, ये ज्योतिष्मती है। बादाम रोगन भी दो। देखो ये, अब देखो ये अणु तेल का जो नस्य है ना, ये 99% लोगों का कफ दूर कर देता है। लेकिन किसी किसी का तो नजला, ये जो कफ है ना, ये तो बलगम तो एक कफ का एक अंश है। पूरे शरीर में जो ताकत है, पूरे शरीर में जो भार है, वो कफ के कारण से है। पूरे शरीर में जो गति है, गतिशीलता, स्पीड है, एनर्जी है, वो वात के कारण से है। और जो पूरे शरीर में ऊर्जा है, ये छोटे छोटे अलग अलग घटक है, वो पित्त से है। तो क्या करना, ये अणु तेल की शीशी ना, इसमें थोड़ा सा ऊपर खाली स्थान है, तो इसमें ये ज्योतिष्मती डाल लेना जिनको ज्यादा कफ रहता है। मैंने 2 शीशियां रखी हुई है। जब कभी ज्यादा सा वेग दिखता है मुझे कफ का, तो एक शीशी में मैंने पहले तो केवल ज्योतिष्मती डालता था, अभी भी डालता हूं कभी कभी। ज्योतिष्मती थोड़ा सा नाजुक प्रकृति वालों को झिलता नहीं, मीन्स थोड़ा 2 बूंद डालते ही 10, 20, 25, 50 छींके आ जाती है। और कुछ लोग तो बड़े सी बेहोश से हो गए। अब तो अणु तेल डालते हैं, ये ज्योतिष्मती तेल डालते हैं। कुछ के तो अणु तेल से ही होश उड़ जाते हैं। तो जिससे इतनी यथाशक्ति अणु तेल, ज्योतिष्मती, ये दोनों मिला के रखा करो। और जिनका पूरा ये नजला उतरता है तो देखो बालों को सफेद कर जाता है, आंखों की रोशनी छीन लेता है, कान को टेढ़ा मेढ़ा कर देता है, नाक को टेढ़ा मेढ़ा कर देता है, कान के अंदर भी जो है वो सड़न पैदा कर देता है, ये यहाँ जमता है, गला खराब कर देता है। कल एक मैया आई, उसको मैंने ऐसे देखा, गला ऐसे फैला हुआ, कम से कम 2-3 किलो एक्सेस फैट यहाँ पर डिपॉजिट हो गया। बोले जिस डॉक्टर बोलते हैं ये ऊपर से अब नीचे की तरफ आ रहा है, अब ये लम्स नीचे की तरफ जा रहे हैं और पता नहीं क्या क्या होगा। मैंने कहा कुछ नहीं होगा, जो मैं बता रहा हूँ उसको कर लो। दवाइयों की डोज के बारे में भी एक बात कह देता हूँ। जैसे इसकी डोज बताई ना मैंने, नशे की दवाइयों की डोज दिसंबर जनवरी में 2-2 गोली खा सकते हो तुम। इस समय प्रकृति अनुकूल है, सपोर्ट करेगी आपको। सिस्टोग्रिट एक गोली खाने से पूरा लाभ नहीं हो पाता अक्सर, तो 2-2 खिला देते हैं। पीडानिल गोल्ड एक खाने से लोगों को अक्सर लाभ नहीं हो पाता, 2-2 खिला देते हैं। इस समय 2 पाऊँ, एक तो सर्दी भी नहीं लगती, वो दवाई गर्मी भी नहीं करती। नहीं तो दवाइयों को जब गर्मी करती है तो हमें सौंफ का पानी, एलोवेरा का जूस, ये सब देना पड़ता था। एलोवेरा गर्म पानी में पियो तो गर्म, ठंडे में पियो तो ठंडा, सामान्य पियो तो सामान्य। तो दवाइयों की मात्रा सभी के लिए बता दी। जिनको दवाइयों से कम लाभ हो रहा है तो आप 2-2 गोली कर दो। इस समय दिसंबर, जनवरी, फरवरी तक ठीक रहता है। फिर मात्रा थोड़ी कम करनी पड़ती है, या फिर ज़्यादा मात्रा लेते हैं तो सौंफ का पानी या एलोवेरा, लौकी का जूस या व्हीट ग्रास आदि साथ में देना पड़ता है, नहीं तो दवाई गर्म कर जाती है। बस इतना ही नुकसान है। कोई वो उपद्रव एलोपैथी की दवाओं की तरह आयुर्वेद के उपद्रव नहीं होते। ये जो एडवर्स इफेक्ट है, नुकसान है, टॉक्सिसिटी है, ये तो जबरदस्ती थोप रखी है। केवल आयुर्वेद में जो विषय चिकित्सा है उसके बारे में ये बात लागू होती है। बाकी कोई चीज की मात्रा कितनी, जितनी हजम हो जाए उतनी।
क्या बोला? दवा की मात्रा कितनी? जितनी हजम हो जाए, शरीर झेल ले उतनी। आप देखो फिर लाभ। जैसे मैं मात्रा बढ़ाता रहता हूं ना कपालभाति की, आधा घंटा, 1-1 घंटा, 2-2 घंटा शिफ्ट होने पर, 2-2 घंटा अनुलोम विलोम, 4-4 घंटा अनुलोम विलोम, ऐसा लिया ऑटोमेन डिजीज, कैंसर आदि होने पर, हार्ट के अंदर ब्लॉकेज आने पर, आंखों की रोशनी चली जाने पर।